बिस्मिल्लाहिर्रहमान रहीम। टुडे वी स्टार्ट फ्रॉम बुक दुरुसुलूह तिलाविया पेज नंबर 27 ऑन पीडीएफ। क्वेश्चन नंबर 5। अजिब अनिल असिलतिल आतिया मुस्तामिलन मा अजिब अनिल असिलतिल आतिया बिन नफी मुस्तामिलन मा। आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन इन नेगेटिव यूजिंग द वर्ड मा। Yesterday you learnt about the grammar of, last time you learnt about the grammar of the word ma. So today use that knowledge to answer these questions. Okay sir. Okay sir. Bismillahir Rahmanir Rahim. Azhabat. Azhabta ila al madrasati amsa. Amsi, did you go to the school yesterday? Correct. Then sir, la, name ma. Ma. Use the word ma in your answer. Ma, ma. Then la bhi bol sakte. We can say we have to add both words ma and la. Right, sir? Okay. Ma la zahabta. La ma zahabtu. La ma zahabtu ila al madrasati amsi. No, I did not go. Yes, sir. Then arji'u. Araja'a. Oh, sorry. Araja'a abuka. من بغدادي من بغداد ممنوع من الصرف يا سر من بغداد did your father نہیں from آئے گیا من from did your father did your father return from بغداد return yes آرجا return okay sir ما اللہ ما Raja'u La ma raja'a Abi No, that's enough. La ma raja'a Raja La ma raja'a Okay sir Okay sir Then azhabtu What the meaning of answer? No, he did not No, sorry Ma mean No, he did not Go to No. He did not return. He did not return. Okay. Yes, sir. क्योंकि उसने पूछा था कि yes you go or not. Okay, sir. Then azhabat ukhtuka ila al mustashfa Did your sister go to the mustashfa sir wo hota hai clinic nahi hospital sorry sir mustashfa hospital clinic yahan aayega sir la ma zahab translation of question did your sister go to the hospital okay. right sir correct okay sir yahan phir aayega la ma zahabtu la ma zahabat for third person zahabat zahabat oh la ma zahabat yes sir then it's yeah, no she did not no she did not go no she did not go okay What is the meaning of Zahabta? Sir, third person for male. No. Zahabta, you went for masculine. You went for masculine. Zahabta. Yes, sir, I have to memorize because you said to that, ye aapne as it is yaad karne hai. It's not like, because this is the main kulia, so aapko ye memorize karne padenge. Zahabta. What is the meaning of Zahabti? Zahabti, I went. Zahabti, you went for feminine.
Ella. Okay. Zahapti, you went for feminine. Okay, sir. Answer You again. went. Zahapta. He went for Zahapta, female. you went for masculine. I la 1 minute, sir. Zahapta for you went for masculine. Masculine. You went for masculine. Zahapta, Zahapta, Zahapta. Okay, sir. Got it. Zahapta, you went for masculine. Okay, sir. And Zahapti. Zahapti, you went for feminine. Zahaba. Zahaba, I went. He went. Zahaba, He he went. went. Zahaba, he went. Zahaba, he went. And Zahabat. Zahabat, she went. Okay. Zahabtu. I went. Right. Got it, sir. Now, sir, I tell you without any clue or see any kulia, okay? Zahabtu, I went. Zahabtu, I went. Zahabtuma, नहीं तुमा कहाँ से आ गया? अभी क्या था? जहाबती जहाबती she went. Zahabat, जहाबती यू वेंट फॉर फेमिनिन. sorry, you went for feminine. Zahabta, you went for masculine. Right, sir? करेक्ट. Or जहाबा Zahaba, you went for ही वेंट. he went, sorry? जहाबा ही वेंट. Zahaba, he went. Zahaba, he went. Or she went, oh sorry, you went जहाबत for feminine. Zahabat, जहाबत शी वेंट. Zahabat, she went. सर आपने कैसे याद किया था? ये इतना मुश्किल है ना, इसको मुझे बहुत तरीके से याद करना पड़ेगा, बट तुमने इंशाल्लाह आई विल इसका रिमेम्बर. होता है ना, वी राइट वन वर्ड देन वी मेक ऑल अदर देन वी स्नान वी देन वी सनर इट टू ऑल अदर प्रोनाउन. ओके सर, ओके. The main word is Sam. Now, what is the meaning of Raja? राजा गो वेंट नहीं, Raja, he returned. ही रिटर्न्ड, रिटर्न्ड राजा रिटर्न्ड. यस सर. Rajaat. शी रिटर्न्ड. Rajaatu. आई रिटर्न. Rajaata. दे रिटर्न. You returned. यू रिटर्न्ड, यू रिटर्न्ड. प्रजाति. यू रिटर्न फॉर फीमेल फेमिनिन. तामल मा यली ऑब्जर्व द फॉलोइंग एग्जांपल्स. सो लियन्ना. लियन व्हाट इज द मीनिंग ऑफ लियन्ना? बिकॉज़. इंडीड, नो नो, बिकॉज़ बिकॉज़. यस सर, लियन्ना बिकॉज़ आई मीन नो, बिकॉज़ बिकॉज़. यस सर, एंड इट इज कंपोज्ड ऑफ टू वर्ड्स. फर्स्ट यस इज सर, ली and second is Anna. यस सर. And remember that and Anna is from sisters of Inna. So all इन्ना, the यस rules of Inna will be applied on Anna also. यस And all the rules of Anna will all be applied on the Anna. यस सर. So when the Anna is joined with the Huma, who, because he, and this one, लिअन्ना हिया, लिअन्ना हा, हिया मीन शी, लिअन्ना because हा, she, बिकॉज शी. Yanna, ओके सर, because she. यस सर. सर जस्ट गिव मी अ मोमेंट. ओ गॉड. सर आई डू अपोलोजाइज, सॉरी फॉर द इनकन्वीनियंस. लेट्स स्टार्ट अगेन. लि अन्ना अंता, लि अन्ना का,
You, because you are. Yeah, because Raja'a Hamidun min al madrasati li annahu maridin. Hamid returned. Maridun. Hamid returned to the school because he is ill. Returned from the school. From the school, sorry. From the school because he is ill. He was ill, I think. He was. He is ill. Okay. Raja'at Aminatu min al madrasati li annaha maridatun. Amna returned from the school because she is ill. Raja'tu min al madrasati li anni maridatun. Li annani, sorry. I returned from the school because I am ill. Ikra al-Mita, read the example. Summa ajib anil asilati, then answer about the question. Bi naam, with yes, aw bila, or no. Read the example, then answer about the question, either in yes or no. Okay, sir. Azhabat ila al-madrasati amsa. No. Azhabta. Sorry, sir. I always merge these two words. Azhabat ila al madrasati amsi. Wrong. Azhab. Okay. Azhabta ila al madrasati amsi. Did you went to the school yesterday? Did you go to the school yesterday? Naam, yes, Zahabtu, I went. Okay. Ama Zahabat, right, sir? Ama Zahabat. Ama Zahabta. Okay, Ama Zahabta ilal madrasati amsi. Did you not go to the school yesterday? Bala Zahabtu. No. Bala, yes. Yes, I did, sir. I was thinking that could be, yes, sir. Yes, I did. Yes, I went. Yes, sir. Yes, I can. Raja Abu ka. Bala ki jagah naam keh deta. Fir kya matlab hota? Sir, no, I did not. No, Bala I did. Bala agar naam keh deta, to uska matlab hota ki wo school nahi gaya tha. Yes, okay. Because sir, yahan par different meaning aa gaya. Naam ko hum la mein consider karte hain, jis tarah wo sawal mein poochta hai. Raja Abu ka minasuki. Did your father return to the market? Right, sir? Hmm. I guess, sir. La. La? No. Yes. Naam. Yes, sir. Naam. Yes. Naam. Raja. Raja'u. Nee. Naam. Raja. Raja. Abu. Abi. Yes. Naam. Raja. Yes, he returned. Yes, Naam Raja, yes, he returned. Naam Raja, yes, he returned. Okay. Ama Raja Abuka Minasuki. Did your father not go to the return to the market? Idhar aayega, sir. Did your father not return from the market? Okay. Did your father not return to the market? Yahan aayega Bala Raja. Right, sir? Okay, Bala Raja, correct. Right, sir? Yes, okay. He returned. Yes, he returned. Then, Azahabta? Azahabat. Azahabat Laila ilal Jamiati. Did Laila return to the university? Did Laila go to the university? Go, sorry. Go to the university. Sorry, sir.
यहाँ आएगा नाम जहबती, नाम जहाबत, सॉरी नाम जहाबत, नाम जहाबत, देन आमा नाम जहाबत, यस शी रिटर्न्ड, यस शी वेंट, वेंट सॉरी, यस शी वेंट, यस शी वेंट, आमा जहब जहबा, आमा जहबा आहू आहू का इलल रियाद, did your brother did your brother not went to the Riyaz? Okay, did your brother not go to the Riyaz? Go to the sorry went फिर वो मिस मसलाना मिक्स कर जाती हूँ went go to the Riyaz. इधर आएगा सर बला जहाबू, बला जहाबा, बला जहाबा, ओह यस बला जहाबा, राइट सर, यस ही वेंट, यस ही वेंट. आज आपने किचन में बना के लिखा था ना, किचन में काम करते हुए वीडियो प्ले कर दिया करें, वो क्यों नहीं किया आपने? सर आज मैंने कहीं किचन में काम ही नहीं किया सर, क्योंकि कल आज सुबह ही हम वापस आए हैं, तो मैंने काम थकी भी थी, बच्ची आपको पता ही है, बस इनका खाना बनाया 2 मिनट बस बना के, तो फौरन आकर फिर दोबारा जो है ना बच्चों को देखने लगी, तो आज उन्होंने खाना वगैरह काफ़ी सारा पहले का रखा हुआ था फ्रीज हुआ हुआ, तो उसी को यूज़ किया, तो आज किचन में काम ही नहीं किया. कल से इंशाल्लाह यही सोच रही थी कि अभी खाना वगैरह बनाते वक्त ये करूँगी. मैंने वहाँ पर स्विच भी वो फॉर्म में लगवा लिया, जो थ्री वो होता है ना थ्री फेस वाला, ताकि मेरा लैपटॉप भी वहाँ चार्जिंग पर लग जाए, तो किचन में मैंने सर करना है, अब मैंने करवा लिया वहाँ पे. एंड मज़े की एक और चीज़ बताऊँ सर, यू विल बी हैप्पी टू नो माय स्पेशल थिंग विच आई डन यस्टरडे, विच आई हैव डन यस्टरडे. गेस व्हाट, आई गॉट द सिम, आई गॉट द सिम सर. ठीक है, चलो अच्छा ठीक है, चलो इंशाल्लाह नेट का मसला हल हो जाएगा आपका. यस सर, अब बिल्कुल वो कांस्टेंट हुआ हुआ है, अब और कोई मसला नहीं आएगा इंशाल्लाह, ठीक हो जाएगा, ठीक रहेगा. चलिए आप दोबारा कीबोर्ड पे आना पड़ेगा, दरअसल खामिश है, फिर लेसन है ये कीबोर्ड का पेज नंबर बता देंगे. सर की बुक का जस्ट गिव मी अ मोमेंट, लेट मी सी देन आई विल टेल यू सर, जस्ट गिव मी अ मोमेंट. सर है पेज नंबर, इट्स गोइंग टू बी, सर एक मिनट, ये ना वो उधर आई हुई है, मैं उधर से लेके ना इसको ओपन करती हूँ. ओहो ये फिफ्थ, ठीक है सर, हमने ये तो फोर्थ तक तो सारे कंप्लीट कर लिए थे ना, फोर्थ, यस सर ये भी हो गया था, ये भी हो गया था सर. 20 ये 21 है, 21 से शाराबा, नहीं फिफ्थ है, नहीं सर 20 से पहले है, 17 है सर, ओपन हो रहा है, एक मिनट दीजिएगा. सर ये 17 सर,
सर 17। सेवनटीन सेवनटीन पे आ गया लेसन नंबर 5। यहाँ से हम शुरू करते हैं इसको। फिर पढ़ना शुरू कर दे रहे थे। ओके सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन दिस लेसन वी लर्न द फॉलोइंग। नंबर वन, द फाइल, द सब्जेक्ट ऑफ अ वर्बल सेंटेंस। वी हैव ऑलरेडी लर्न दैट इन अरेबिक देयर आर टू टाइप्स ऑफ सेंटेंसेस, द नॉमिनल एंड द वर्बल। द नॉमिनल सेंटेंस कमेंस विद अ नाउन and the verbal sentence commences with a verb. The subject of yes sir, जो वो ये आप पहले भी बता चुके थे, फिर जो हमने उसमें पढ़ा था सर, फाइल और उसका सब्जेक्ट का, और जो आप वो ये कह रहे हैं कि अरबी में, आप पहले सीख चुकी हैं कि अरबी में दो तरह के जुमले होते हैं। एक होता है नॉमिनल सेंटेंस जो जिससे हम जुमला इसमें कहते हैं, दूसरा वर्बल सेंटेंस जिससे हम जुमला फेरिया कहते हैं। यही वो वाला तो मुझे याद था, इसका नाम भूल गया था, वैसे जहन में था सर वर्बल वाले का। आज आप जुमला फेलिया का सब्जेक्ट यानी कि फाइल पढ़ेंगे। सब्जेक्ट फाइल फाइल कहते हैं, तो जो जुमला फेलिया का जो फाइल है उसके बारे में आज आप पढ़ेंगे। जी सर ठीक है। एंड द सब्जेक्ट कमेंस विद अ नाउन एंड द वर्बल सेंटेंस कमेंस विद अ वर्ब। द सब्जेक्ट ऑफ अ वर्बल सेंटेंस इज कॉल्ड फाइल। जैसे कि है ज़हबा बिलालुन, बिलाल वेंट। द फाइल इज़ द नॉमिनेटिव केस, मरफू मरफू है सर ये। नॉमिनेटिव केस कहते हैं जिस वर्ड के आखिर में दमा हो उसे हम मरफू कहते हैं। ये कब सर, ये इस लेसन में हम, यानी कि जो दो पेश हो उसको हम, या एक पेश भी हो उसको हम मरफू बोलेंगे। बिल्कुल, जिस लफ्ज़ के आखिर में या तो एक पेश हो या दो पेश हो उसको हम मरफू कहेंगे, मरफू बोलेंगे। कोशिश करें कि लफ्ज़ पेश को बोल दें, दम्मा याद करें। यस सर, दम्मा फतह जो है, फतह जो है वो है ज़बर, और सॉरी पेश है तो ज़बर है, ज़बर है, दम्मा पेश है, और कसरा ज़ेर है सर। उसको मैंने अपनी उसमें याद किया है ना, क्योंकि हमने उसमें पढ़ा हुआ था। और ये जो दो पेश है तनवीन भी कहलाती है ना सर, ये तनवीन। दो पेश को भी तनवीन कहते हैं, दो फतह को भी तनवीन कहते हैं, दो कसरा को भी तनवीन कहते हैं। कसरा को भी तनवीन कहते हैं सर। मतलब क्या आखिर में एक फतह हो, एक दम्मा हो या दो दम्मा हो उसको हम मरफू कहते हैं। मरफू कहते हैं ठीक है सर। द फाइल कैन बी प्रोनाउन आल्सो। यस सर ऑब्वियस सम टाइम हो सकती है ये। ज़हबू, ज़हबू, द वेंट, दे वेंट। द फाइल इज द वाओ, सर वाओ वाओ वाओ। बाकी फेल है। दे वेंट, यस सर गॉट इट। ज़हबता, ज़हबता, यू वेंट। द फाइल इज ता, यस सर यू, ठीक है। ज़हबना, वी वेंट। द फाइल इज ना, यस सर गॉट इट। समझ आ गई सर। बिकॉज ज़हबू, सॉरी नोट दैट इन ज़हबत तुलाबू द स्टूडेंट्स वेंट, द वर्ब ज़हबा हैज़ नो वा एट द एंड। हाँ जी बिल्कुल, ये सही कह रहा है। बिकॉज ज़हब, यस सर, बिकॉज वो ये जो स्टूडेंट दे, यानी कि द स्टूडेंट्स वेंट, जो स्टूडेंट गए उसमें जो है ज़हबा के आगे एंड पे कोई भी वाउन नहीं है। वो ये बता रहा है बिकॉज फिर आगे सर वो बता रहा है ना कि ज़हबू मीन्स दे वेंट, ज़हबू वो गए। एंड इफ वी से ज़हबू तुलाबू, तुलाबू इट मीन्स दे द स्टूडेंट वेंट, they the student went, this is not correct because
देयर कैन नॉट बी टू फाइल फॉर, हाँ गॉट इट सर, समझ आ गई। इसीलिए उसने उस पर लगाया नहीं, क्योंकि उसने उसको सीक्वेंस वाइज उसको उसके साथ मर्ज कर दिया, जहाबु तुलाबु, राइट सर, समझ आ गई है सर, दिस इज, हाँ ठीक है वैसे हम ये प्लूरल वर्ड हम सीखते हैं जहाबू देवन, लेकिन जो जुमले फेलिया के शुरू में हमेशा सिंगुलर वर्ब आएगी, सिंगल वर्ब आएगी जहाबा, बिकॉज के सर वो प्लूरल ऑलरेडी है ज़्यादा, इसलिए सर, है ना सर, बिल्कुल, बट लेकिन वी जो कैन जुमला इसमें है, जी जो जी जुमला इसमें है उसमें जो वर्ब होगी वो प्लूरल ही होगी। ओके, बट वी कैन से अतुलाबू जहाबू, हेयर अतुलाबू इज सब्जेक्ट मुब्तदा एंड द सेंटेंस जहाबू दे वेंट इज खबर। एडिकेट ये हाँ ये ज़रा बताएं सर, यहाँ मैं वो पिछला वाला तो समझ आ गया था, यहाँ पर उसने क्या बोला है ये? बस यही बोला है कि जुमले फेलिया में आपने सिंगुलर वर्ब लगानी है, जैसे जहाबातुल्लाह में सिंगल वर्ब लगी है, लेकिन जो जुमले इस्मी है उसमें आपने प्लूरल वर्ब लगानी है, बस ये पॉइंट आपने याद रखना है। लेकिन सर है तो ये उसी का, यानी कि है तो सेम वैसा ही सेंटेंस ना, स्टूडेंट जो है वो उसमें भी दोनों वही का कह रहा मतलब है, सेम है, सेम सब ही है सेम ना। है, हाँ लेकिन अरबी का ये कानून है कि जुमले फेलिया के शुरू में सिंगल वर्ब लगती है, जबकि जो जुमले इस्मी होता है उसमें हम प्लूरल वर्ब लगाते हैं। अब यहाँ पे अगर तुलाब के साथ अगर जुमले इस्मी में या तुलाब जहाबा कहेंगे तो वो गलत होगा, लेकिन अगर तुलाब जहाबू ठीक होगा। इसी तरह यहाँ पे अगर आप कहेंगे जहाबू तुलाबू तो ये गलत होगा, लेकिन आप कहेंगे जहाबत तुलाब हो तो ये सही होगा, ये आपने यानी याद कि रखना। जब जिस चीज़ को पहले हम ले आएंगे उसके ऊपर हम, एक मिनट सर, एक मिनट मुझे देखें, ओह माय गॉड, काफ़ी मुश्किल कुलिया है सर, ये समझना पड़ेगा समझना इसमिया। भाई याद रखें कि जुमले फेलिए के शुरू में आपने सिंगल वर्ब लगानी है और जुमले इस्मिया में आपने प्लूरल वर्ब लगानी है। सर एक मिनट ही मैं लिख लूँ अपने पास उर्दू में या इंग्लिश में ताकि मुझे याद रहे ये। जो ये इस्मिया है ये जहाबत तुलाबू है और जो फेल है वो अतुलाबू जहाबू है ना सर, ऐसे ही जुमला इस्मिया उसे कहते हैं जिसके शुरू में इसम हो, जुमला फेलिया उसे कहते हैं जिसके शुरू में फेल हो। ठीक है, इसमें फेलियर, ओके सर ठीक है समझ आ गई। देन अब आगे बढ़ें सर, मूव ऑन टू द नेक्स्ट पॉइंट, इट्स द सेम अप्लाइज टू थर्ड पर्सन फेमिनिन आल्सो, जहाबत इल अलबनातु, यस सर, जहाबत बनाती असल जहाबत, जब आपने सीखा था कि जब सुकून के बाद अलिफ लाम हो तो हम सुकून की जगह कसरा पढ़ते हैं, जहाबतिल बनातु, जहब जहब तिल बनातु, ठीक है सर, जहब बनातु का गर्ल्स बैंड और अलबनातु जहबना, लर्न दिस रूल, यस सर। नॉमिनल सेंटेंसेस, सेंटेंस जहाबु जहाबा अतुलाब जहाबु जहाबा है ना, अतुलाबु जहाबु, ये जुमला है, नॉमिनल सेंटेंस है, जुमला इसमें है, अतुलाबु जहाबु, अच्छा अतालिबातु जहबना, ठीक है, अब वर्बल सेंटेंस है, निकाल फिर ये जुमला देखें क्या है, जहाबा अतुलाबु और जहब जहाबत जहाबत तालिबात, हाँ जहाबत तला तालिबात। अच्छा वर्बल ये है और नॉमिनल इस्मिया,
ऊपर वाला इसमें है, नीचे वाला फेल का है ना सर? फेल बिल्कुल फेल, यस सर। ठीक है सर। द मफूल बिही द ऑब्जेक्ट, द मफूल बिही इज इन देयर इज इन द एक्यूजेटिव केस मंसूब। क्या होता है एग्जीक्यूटिव को उसमें से क्या होता है? एक्यूजेटिव आपने बताया था सर, मन एक्यूजेटिव भी पढ़ा हुआ है पीछे जिस वो। लफ्ज के आखिर में फतह हो उसे हम मंसूब कहते हैं। हाय एक्यूजेटिव तो फता मफ़ूल फता भी फता। जिसके जुमले का ऑब्जेक्ट होगा वो हमेशा मंसूब होगा, उसके ऊपर हमेशा फतह होगी। दोबारा बोलिएगा सर। जुमले का जो ऑब्जेक्ट होता है ना, इंग्लिश में आता है ना सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट होता है, एक जुमले का हाँ पैटर्न। ऑब्जेक्ट होगा। हाँ तो अरबी में जो भी ऑब्जेक्ट होगा उसके ऊपर फतह होगी, ये याद रखें, जुमले की ऑब्जेक्ट के ऊपर फतह होगी। ठीक है। वो तो वो क्या होगा मन तो ऑब्जेक्ट को हम मफ़ूल भी ही कहते हैं और ऑब्जेक्ट के ऊपर हमेशा फतह होती है, जुमले के किस किस ऑब्जेक्ट में के ऊपर। फतह होगी, जो कौन से जुमले में एंड में फतह होगी, ये उसकी क्या स्पेसिफिकेशन क्या है? देखिए इंग्लिश के पहले इंग्लिश में, ठीक है, इंग्लिश में इंग्लिश में ये होता है ना पैटर्न, पहले सब्जेक्ट आता है जुमले में, फिर वर्ब आती है, फिर ऑब्जेक्ट आता है, ये पैटर्न होता है। ऐसे ही है, ऐसे ही है। अब ये जो ऑब्जेक्ट है ना इसके ऊपर हमेशा फत आएगी, क्या आएगी? फत आएगी अरबी ये में जो सिंपल जुमले का जुमलों के ऑब्जेक्ट अंदर। होता हाँ है, सब्जेक्ट के ऊपर हमेशा अरबी में दम्मा आती है और ऑब्जेक्ट के ऊपर हमेशा फत आती है। ये अरबी का असूल बता रहे हैं ना सर आप, सिंपल अरबी बिल्कुल का। ठीक है बिल्कुल। अब अरबी का सुन पाना कि अरबी में ठीक है सब्जेक्ट के ऊपर, सब्जेक्ट को हम फाइल कहती हैं, फाइल के ठीक ऊपर है। दमा आती है और ऑब्जेक्ट को मफ़ूल भी ही कहते हैं और मफ़ूल भी ही पे फतह आती है। ठीक है ठीक है सर। फतहा अलवलदु अलबाबा, द बॉय ओपन द डोर। हेयर अलबाबा इज द मफूल बिही एंड सो इट इज मंसूब। वो कह यस रहा है कि हेयर बाबा जो है अलबाबा, यस मुश्किल सर। ही है, इसलिए इसको कुछ पता है। यानी कि ये मंसूब हो गया, मफूल भी ही एंड ये मंसूब है। हेयर आर सम मोर एग्जाम्पल्स। राई तू हामिदन, आई सा हामिद। राई तू ऐसा में हाम लफ्ज लिखा हुआ है हामिदुन, लेकिन यहाँ पे हामिद ऑब्जेक्ट है इसलिए हमने इसके ऊपर हामिदन दो फतह डाल दी। मीनू ममनू मिन सर्फ सर। ऐसे में तमीम पढ़ते ना हामिद के ऊपर हामिदुन, लेकिन यहाँ पे ये ऑब्जेक्ट है हामिद इसलिए हमने इसके ऊपर फतह डाल दी। खैर आगे चलो। सअलतिल मुदीरी मुदीरातु साल तीन सही रातू मुदीरातु मुदीरातु ज़ैनबा, द हेड मिस्ट्रेस आस्क्ड ज़ैनब। शारी रजुलु अलमाआ, द मैन ड्रैंक वाटर। सआला अलवलदु उम्माहु उम्माहु, हाँ सही है। द बॉय आस्क्ड हिज मदर। ठीक है। नोट दैट इन द लास्ट एग्जाम्पल द मफोल बिही इज उम्मा एंड सो इट टेक्स द एंडिंग, एडिंग है एंडिंग है सर ये टेक्स द फता एंडिंग, ये से मुराद फता पता है। एंडिंग। ओके सर। एंड द प्रोनाउन इन द एंड द प्रोनाउन हु इज नॉट पार्ट ऑफ इट। उम्माहू उम्माहू। देयर आर सम एग्जाम्पल ऑफ द ऑफ दिस काइंड। क्या मतलब सर,
Note that this is the last modul, umma. Wal wala to umma hu. Kya hota hai? Ji sir. Maful bihi. Sir, wo maful object. Zabar jiske upar aaye. Jiske upar kaam hota hai. ऑब्जेक्ट वही कहा सर आपने, ठीक है। और मफूल भी का आपने सीखा है आज, वो भी उसके ऊपर हमेशा क्या होती है, फतह होती है, फतह होती है सर, फतह होती है। इस जुमले में भी आप देख लीजिए मफूल भी के ऊपर फतह है, इसमें इस भी आप देख लीजिए फतह है जी। ये लफ्ज से डिफरेंट है, इस लफ्ज की एक्सप्लेनेशन वो कर रहे हैं आपसे, वो आपको ये बता रहे हैं कि जो लफ्ज है वो असल में उम है और उम के ऊपर यहाँ पे फतह ही है, ठीक है। सही। और इसका मफूल भी क्या है इस जुमले का? जी सर, इस जुमले का मफूल भी क्या है? मफूल भी है सर, मदर। मादर। और मादर को हम कहते हैं उम, मादर को हम क्या कहते हैं? उम। उम और उम के ऊपर यहाँ पे हमें पता नजर आ रही है, और ये जो कि वो लफ्ज है ना उसकी माँ है इसलिए हु आ रहा है ना, उसकी हाँ माँ है इसलिए हु आ रहा है। हाँ, जो हु है वो मफूल भी नहीं है, ठीक है। यस यस, समझ आ गई सर, गॉट इट, थैंक यू सर। और हु का जी सर, की हालत में बिल्कुल सर। एक मिनट लीजिएगा बेटा, पीछे हो जाए मामा, मामा ठीक नहीं है, प्लीज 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 पीछे हो जाए। बिस्मिल्लाह। रअईतु बैताका, आई सॉ योर हाउस। बैताका यानी कुछ जबर लेकर आया, यहाँ है जी फताहत तालिबु किताबा। इसमें रअईतु बैताका इसमें होता है मुझे मफूल भी क्या है? हाउस। हाउस बैत है लफ्ज, बैत। हाँ, मफूल भी क्या है? बैत का आ या लद थी उसका हाउस ना। आई सॉ योर, योर आई ना। अभी से मफूल भी को डिस्कस करें, बाकी चीजों को नहीं करें। जी बैत बिल्कुल भी है और बाकी सब कुछ सुजूल है हमारे से निकाल के आगे। फतह तालिबु किताबा, द स्टूडेंट ओपन्ड हिज बुक। किताबाहू, किताबाहू यानी कि ओपन हिज बुक, समझ आ गई सर। बिकॉज उसको हमने जब हेल्पिंग वर्ब लगाना है तो उसके साथ कोई ना कोई ऐसा वर्ड होगा, लेकिन जो हमारा मेन ऑब्जेक्ट है उसको हमने सेम एज इट इज़ ही पढ़ना है, वो ये बता रहे हैं यहाँ पर बिल्कुल। देन आगे है फता, द मफूल बिही कैन बी प्रोनाउन। अभी तक आपने मफूल भी पढ़े वो सब के सब क्या थे? नाउन थे। जी कहते हैं अब वो आप ये कह रहे हैं कि मफूल भी प्रोनाउन भी हो सकता है, यानी कि ज़मीर भी हो सकता है, जैसे यहाँ पे टू है मफूल भी क्या प्रोनाउन है और यहाँ पे वो मफूल भी बना हुआ है, ठीक है सर। यस सर। रअईतु बिलालन वसअलतुहु, आई सॉ बिलाल एंड आस्क हिम। सअल, हाँ सअल तू सअल, ओके। द नाउन ऑफ द तनवीन इज फॉलोड बाय अ क्रश। अब यहाँ पे रुके जरा, यहाँ पे ये हो क्या था? मफूल भी था। हमने सीखा कि मफूल भी के ऊपर पता होती है, यहाँ पे दमा उससे पूछा उसने, इसलिए बिलालन बिल, आई सॉ बिलाल, मैंने बिलाल को देखा। एंड आई आस्क हिम सअलतुहु, इसलिए क्योंकि वो उससे पूछा, इसलिए हेल्पिंग वर्क के तौर पे लगा हूँ। ये आवाज में यकसानियत पैदा करने के लिए हमने फतह की बजाय दम्मा डाल दिया। अब यहाँ पे दम्मा था ना, अगर आप साल हाँ वो कहते तो उसकी जो आवाज थी वो फेमिनिन वाले प्रोनाउन से मिल जाती, तो हमने उस डिफरेंस को रखने के लिए कायम हमने हाँ के या फतह के बजाय धमा पड़ा, ठीक है जी जी जी। क्योंकि अगर मैं यहाँ पर पढ़ो ना हुआ साल तू हाँ, तो सुनने वाला समझेगा कि मैंने उस औरत से पूछा, लेकिन औरत नहीं है, यहाँ पर मर्द है, इसलिए हमने कहीं यहाँ पर
लंबा इन्होंने दिया थे कि वो अगले बंदे को शक ना हो, जो उसको मतलब से हमारी बात का समझ आ जाए। जी सर आगे जी। उसके बाद है द मू ऑफ द तनवीन, MUN, मुन। द मून ऑफ द तनवीन इज फॉलोड बाय अ कसरा इफ द नेक्स्ट वर्ड कमेंस विद हमजतुल वसल। हमजतुल वसल होता है दो जबर सर। नहीं नहीं हमजतुल वो जो जब हमजा अलिफ के ऊपर होती है उसको कहते हैं हमजतुल वसल। हमजतुल वसल वो जब हम अलिफ को नहीं पढ़ते। हाँ जी वही जबर, यानी कि जो उसके ऊपर अलिफ के ऊपर जो होता है उसको पढ़ते हैं ना। ऐसा अलिफ जिसको हम नहीं पढ़ते उसको हम हमजतुल वसल कहते हैं। अब अल यहाँ पे अलिफ हाँ का लाम है ना, हम अलिफ को नहीं पढ़ेंगे, ऐसी बात है लाम को पढ़ेंगे। यहाँ पे क्या है तनवीन हामिदुल है, मा आ सुन वैसे हम इसको पढ़ते हैं शरीबा हामिदुन अलमा, लेकिन यहाँ पे हामिदुन नहीं पढ़ेंगे क्योंकि तो यहाँ पे अलिफ है और हमने दाल को लाम के साथ जोड़ना है। दाल को किसके साथ जोड़ना है, ये तजवीद और कानून है, ये कुरान पढ़ते बच्चों को सिखाया जाता है। अच्छा ठीक है, यस सर यस हाँ सर जब बच्चे कुरान सीखते हैं ना तो उनको ये चीज़ सिखाई जाती है कायदे में। अब दाल को हमने जोड़ना है लाम के साथ, तो हम तनवीन नहीं पढ़ेंगे बल्कि यहाँ पे दम्मा पढ़ेंगे। हम पढ़ेंगे शरीबा हामिदू, और शरीबा हामिदू दिल मा आ, यहाँ पे कसरा पढ़ेंगे। पहले दाल पे कुछ दम्मा, फिर अगली जो दम्मा है उसको हम कसरा पढ़ेंगे शरीबा हामिदू दिल मा आ। ये थोड़ा तो मुश्किल है, वैसे है तजवीद के ये कानून है, समझ ये सर मैंने आती है। पढ़ा हुआ भी है बचपन में, बचपन में ये पढ़ा हुआ भी है मैंने, लेकिन अब वो वही बात है ना कि अब इसको हम वो कॉम्पैक्ट मैनर में अभी वो जिसे कहते हैं पढ़ रहे हैं हम, तो वो थोड़ा सा डिफिकल्ट लग रहा है। हेर इफ द कसरा, ओके सर एक मिनट, शारी शारी बल हामिदुल हामिदु लिल मा और लाम, दो यह द लाम पढ़ेंगे सर हम यहाँ पर, लिल मा आ। निल मा आ, एक हाँ ही लाम समझ है गए, वैसे पर लिल है ना सर, लिल हामिदुन निल नहीं है, निल हामिदुन है लिल। निल। ये जो तनवीन होती है ना इसका मतलब ये होता है कि यहाँ पे नून है। तनवीन में क्या मतलब होता है, नून है, लेकिन वो चले अच्छा जाओ, ये चीज़ है लेकिन वो छोड़ इसको, चलेगा आगे चलते। हेयर इफ द कसरा इज नॉट एडेड इट इज़ डिफ़िकल्ट टू प्रोनाउंस द लेटर कॉम्बिनेशन नल, दिस इज़ कॉल्ड इल्तिफा इत्तिका इल्ति उस्साकिनीन, इत्तिफा या इल्तिफा सर, इत्तिका उस्साकिनीन, इत्तिका ओके लाम नहीं पढ़ रहे हम, इत्तिका उस्साकिनीन। इत्तिका उस्साकिनीन का मतलब है दो सुकून अगठियारी। दो सकून मतलब ये वही है ना कि हम हामी तनवीन का मतलब ये होता है नून होती है, नून के ऊपर सुकून होती है हामिदुन। अब यहाँ पे सुकून है और लाम के ऊपर भी सुकून है, ये दो दिन क्या दो सुकून अगठे हो गए, इसको हम इत्तिका और साकिनीन कहते हैं। अच्छा सही सही सही, इत्तेका तिका साकिनीन कॉम्बिनेशन ऑफ टू वॉवल्स लेटर्स। हाँ वो इंग्लिश में वो बता रहा है टू वॉवल्स लेटर्स का कॉम्बिनेशन है, और यहाँ पर भी वही सेम है कि हमने दो वर्ड्स को मर्ज किया हुआ है ना यहाँ पे। व्हेन एवर सच अ कॉम्बिनेशन अकर्स इट इज़ रिमूव्ड बाय इंसर्टिंग अ इंसर्टिंग, कसरा, इंसर्टिंग यस सर इंसर्ट करना यानी कि वहाँ लगाना अ कसरा बिटवीन देम। अच्छा कसरा, हाँ वही जो आपने अभी कहा यानी कि जो हामिदुन का पेश है एक उसके साथ मिलाएंगे ना, राइट सर। बिल्कुल, एक पेज को हम कसरा में तब्दील कर देंगे और एक हाँ पेज को सही पढ़ेंगे। बिल्कुल हामिदुन, हाँ ठीक है समझ आ गई। हेयर आर सम मोर एग्जांपल्स, साला बिलालुन सर डू डू नॉट टेल मी लेट मी, साला बिलालुम बिलालुब ना हूँ बिलालु निब ना हो, लिब ना हूँ, जेर लिब निब ना हो, जेर क्यों,
जेर क्यों पड़ा सर? दाल के ऊपर बिला दो दम है, लिब दाल के ऊपर दो दम है, ठीक है, तनवीन है। हाँ हाँ दमों पड़ेंगे, दूसरी दमों को आप कसरा में तब्दील कर देंगे, तो ये बनेगा बिलालू निबना हो। अच्छा ठीक है। समिया फैसा लिल लिल फैसलू निल आजाना, फैसलू फैसा निल आजाना। फैसलू लिल अजाना समिया फैसलू लिल अजाना। ओके फोर्थ वन इज कुरान उसके शुरू का लेसन है, उसमें तनवीन का लेसन है, वो अगर शायद आपने कभी देखा हो तो अपने आप में देखा होगा। तनवीन का मतलब, तनवीन का मतलब भी वहाँ पे ये था कि अगर पास के लाम के ऊपर तनवीन है तो इसका मतलब है लाम के ऊपर दम्मा और उसके बाद नून के ऊपर सुकून है, नून है, लाम दम्मा नून साकिन नून है। असल लफ्ज़ क्या होता है ये, लाम दम्मा नून साकिन नून, उसमें आता है चीज़। यानी कि एक उसका हिस्सा है दूसरा और एक यानी कि दो पेश में से जो है दम्मा है वो एक उसका है और एक अगले का है। फर्स्ट में वैसे आप देखें लाम के ऊपर तनवीन है, इसका आपको पता है मतलब क्या होता लाम के ऊपर तनवीन है। नहीं सर है? मतलब ये होता है कि लाम दम्मा नून साकिन है। असल लफ्ज़ क्या है, लाम दम्मा नून साकिन, हम उसको मुख्तसर करने के लिए लाम तनवीन ले देते हैं। अच्छा यानी कि हम ये जो दो पेश इकट्ठे लगाते हैं यहाँ पर नून साकिन होता है या जो भी वर्ड होता है वो एक साकिन होता है वहाँ पे। बिल्कुल, अब यहाँ पर देखें दाल तनवीन है, इसका मतलब है दाल दम्मा नून साकिन, हाँ इसको हामिदुन। हाँ देखिए हम ना अगर हम दो जबर को इकट्ठा भी पढ़ते तो नून बीच में आता है। यस करने के लिए दाल के ऊपर तनवीन डाल दिया, और सारे को पता था कि असल लफ्ज है दाल दम्मा नून साकिन दोनों, तो यस सर बाहर के ऊपर समझ तनवीन गया होगी तो उससे क्या मतलब होगा? जी सर। जब बा के ऊपर तनवीन होगी इससे क्या मतलब होगा? दाल के ऊपर सर बा, बा पे यानी कि बा पेश और नून साकिन। बिल्कुल, यहाँ पे वही चीज़ यस है, सर ज्ञान बा सॉरी, यस सर ठीक अब है। समझ आ गई है। यस सर गॉट इट सर समझ आ गई है। नाउ वी हैव फोर्थ पॉइंट व्हिच इज वी हैव लर्नड अर्लियर दैट मोस्ट अरेबिक वर्ड्स हैव ओनली थ्री लेटर्स विच आर कॉल्ड रेडिकल्स। द फर्स्ट लेटर इज कॉल्ड द फर्स्ट रेडिकल, द सेकेंड इज कॉल्ड द सेकेंड रेडिकल एंड द थर्ड इज कॉल्ड द थर्ड रेडिकल। फर्स्ट का ता सेकेंड एंड बा थर्ड कताबा। वही ना सर जहाबा कताबा खाराजा फाला ये वही सही सर समझ आ गई। बिल्कुल, यस सर तरबीज में ज़्यादातर वो उसके उनके अच्छा जो फेल होते हैं में ज़्यादातर वो 3 हफ्ते में सेम होता है, ठीक है आगे। नोटिस दैट इन द माजी द फर्स्ट एंड द थर्ड रिकॉल्स हैव फता द सेकेंड रेडिकल मे हैव फता और कसरा। शुरू में और आखिर में माजी में अमूमन फतह ही होती है, लेकिन दुनिया में तो उसमें कसरत भी आ सकती है और फतह भी आ सकती है। यस वो जो गर्दाने हैं हमारी 14 उसके अंदर यही होता है ना पहले माजी की है फिर हाल की है और फिर माजी हाल और मुस्तकबिल की मेरे ख्याल में नहीं है तीन ही है ना। माजी मुजारे और अमर है। माजी मुजारे अमर। यस सर माजी मुजारे अमर। ही ब्रोक कसरा ही ब्रोक ग्रेप्स अनीबुन इनाबुन, बनाना इनाबुन सॉरी इनाबुन ग्रेप्स मौजुन बनाना तीनुन फिग। ओ माय गॉड सर तीनुन मुझे याद आया कि चले वो सर मैंने वो आपको लिंक सेंड करना था उसका वो सेंड करूँगी। आगे है डॉन फजरुन आंसर जवाबुन सवालुन क्वेश्चन हयतुन सवाल
सुवालुन, सुवालुन, यस सर, वाव साकिन है यहाँ पर, सुआल।